तो गाइस जापान और चाइना का हम लोग कुछ नहीं कर सकते। मतलब कि जापान ने एक ऐसा मशीन बनाया है जिसमें कोई व्यक्ति अंदर बैठता है और इस मशीन सिर्फ उसे 15 मिनट में पूरा नहला कर सुखा देती है, जिसमें बबल, जेट मसाज और ड्राई जैसी सुविधा है। और इसे आने वाले समय में इंसान का नहाने का पूरा तरीका बदल जाएगा और ये टेक्नोलॉजी बहुत ही ज़्यादा एक समय में पूरा फैल जाएगा, क्योंकि आने के टाइम में यदि पानी का भी थोड़ा कमी हो जाए तो ये मशीन मतलब कि थोड़ा से पानी में आप लोगों को नहला कर सुखा भी देगी। तो गाइस है ना बहुत ज़्यादा अमेजिंग। तो गाइस ऐसा इन्फॉर्मेशन के लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और सब्सक्राइब भी कर दें।